ऑलराइट गाइस, वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। एंड आज का जो वीडियो है एक व्लॉग वीडियो नहीं होने वाला है, क्योंकि एक कुकिंग वीडियो होने वाला है। थंबनेल से आप लोगों को पता लग गया होगा। आज से लगभग 7 या 8 महीना पहले इस वीडियो को मैंने शूट किया था, लेकिन कभी भी अपलोड नहीं किया। आई वॉज थिंकिंग कि एक मेरा ब्लॉगिंग चैनल है और इसमें मैं ऐसे कुकिंग वीडियो कैसे अपलोड कर सकता हूँ। बट कल मैंने जब उस वीडियो का फुटेज देखा तो मेरे को इतना अच्छा लगा और सोच रहा हूँ कि क्यों ना अपलोड कर दे। एंड आई नो माई सब्सक्राइबर, आप लोगों को बहुत अच्छा लगेगा। और इस वीडियो के बीच में मैं नहीं मिलूंगा, डायरेक्टली आप लोगों से लास्ट में मिलूंगा। और इतना ही रिक्वेस्ट है कि अगर अच्छा लगे तो एक लाइक कर देना इस वीडियो को, बस इतना ही। सो या लेट्स स्टार्ट दिस वीडियो। बर्ड का साउंड सुनाई दे रहा है आप लोगों को? कितना मस्त है। नाम नहीं पता मेरे को, बट आई थिंक साउंड कैप्चर हुआ है, आप लोगों को बैकग्राउंड में सुनाई देगा। सही चल रहा था, बट टेस्ट करने के टाइम पे मैंने शूट करना भूल गया था। सो या अगर वीडियो अच्छा लगे तो एक लाइक कर देना, और चैनल पर नए हो और सब्सक्राइब नहीं किए हो तो सब्सक्राइब जरूर करना यार। दैट्स इट फॉर दिस वीडियो, आई विल सी यू नेक्स्ट, टिल देन टाटा।
और इसमें मैं ऐसे कुकिंग वीडियो अपलोड करूँगा। तो ए सुपौल फिर से बोलना पड़ेगा।